सुलु सुलु अगर हमें अगर कोई शख्स मामूली सी तकलीफ पहुंचाए, पहुंचाए या जरा सी भी बदखलाकी का मुजाह करे तो हम हसन अखलाक और अफ्व दरगुजर से काम लेने की बजाय दुश्मन बन जाते हैं और, और मुख्तलिफ तरीकों से उससे बदला से लेने की, की कोशिश करते हैं। मगर कुरबान जाइए रनैन नाना हसनैन अलैहि असलम के अखलाके हसाना पर कि आप सल्लल्लाहु अलैहि अल्लाह अपने जानी दुश्मनों को भी मुआफरमा दिया करते चुनाचे मक्का फतेह होने से पहले जिन बदतवार की, की, थो की तरफ से आप सल्लाम और साहबा कराम कर दी गई थी तरह तरह की दर्दनाक तकलीफ़ें दी गई थी मक्का फता होने और गलबा होने के बाद मुसलमानों का जब गलबा हो गया गलबा हासिल होने के बाद दीगर कैदियों के साथ साथ उन खून खार दरिंदो को भी गिरफ्तार करके अदालत मुस्तफ़ा सल्लाम में हाजिर किया गया अगन इस मौका सुआगा पर सुआगा कोई और दुनियावी शहंशाह होता शाग था। शाग था। तो शायद उनके, उनके लिए सख्त से सख्त सजाएं तजवीज करता मगर शहनशाह कौन मका रहमते दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ क्या मामला फरमाया आइए मैं आपको सुनाने की कोशिश करता हूं कि आठ हिजरी में जब मक्का फतह हुआ तो ताजदार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहनशाह इस्लाम की हैसियत से हर में इलाही में सबसे पहला दरबार आम मुनकद फरमाया जिसमें अफवाज इस्लाम के अलावा हजारों दुश्मन ने इस्लाम का एक जबरदस्त हजूम था इस शहनशाही खुतबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ अहले मक्का ही से नहीं बल्कि तमाम लोगों से खिताब आम फरमाया खुतबे के, के बाद शहनशाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हजारों के मजमे में एक गहरी निगाह डाली तो देखा, तो देखा कि सर झुकाए, निगाहें नीची किए हुए लर्जा और तरसा सरदारा ने कुरैश खड़े हुए उन जालिमों और जफाकारों में वो लोग भी थे जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्तों में कांटे बिछाए थे वो लोग भी, भी थे जो बार आप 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 पर पर की बारिश कर चुके थे वो खूनखार भी थे जिन्होंने बार बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कातिलाना हमले किए थे वो बेरहम और बेदर्द भी थे जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक को शहीद किया ये कुछ हिस्सा शहीद हुआ था सारे नहीं थे

और प्यास, प्यास खून नबूवत के सिवा, सिवा किसी चीज से नहीं बुझ सकती, सकती थी वो जफाकार और खून खार भी थे जिनके जारहाना हमलों और जालिमाना यलगार से बार बार मदीना मुनवरा के दरों दीवार दहल चुके थे सरकार के प्यारे चाचा कातिल और उनकी नाक कान काटने वाले उनकी आंखें फोड़ने वाले उनका जिगर चबाने वाले भी इस मजमा में मौजूद थे वो सितम गार जिन्होंने जान पर बिलाल हजरत सुहैब हजरत अबारजरत ज़ैद रजी अल्लाह को रस्सियों से बांध बांध कर कोड़े मार कर जलती हुई रेतों पर लिटाया था किसी को आग में दहकते हुए कोलों पर सुलाया था किसी को चटाइयों में लिपेट लिपेट कर नाकों में धुएं दिए थे सैकड़ों बार गला घूटा था आज ये सब, ये सब के सब दस, सब दस सब बारह हजार महाजरीन और अंसार के लश्कर की हरासत में मुजरम बने हुए खड़े थे, थे और कांप रहे थे और अपने दिलों में ये सोच रहे थे कि शायद आज हमारी लाशों को कुत्तों से निचवा कर हमारी बोटियां चीलों और कौं को खिला दी जाए और अंसारो तो तो महाजरीन के गजबनाक फौजें हमारे भच्चे, बच्चे बच्चे को खाक वस्लों को नबूद कर डालें और हमारी, हमारी बस्तियों को तबाहो बर्बाद करके तहस नहस कर डालें इन मुजरिमों के सीनों में खौफों हिरास का तूफान उठ रहा था दहशत और डर से उनके बदनों की बोटी बोटी फड़क रही थी दिल धड़क रहे थे कलेजे मुंह को आ गए थे इसी मायूसी और नाउमीदी की खतरनाक फिजा में एकदम शहनशाह की निगाह रत की तरफ मुतवज्जो हुई और उन मुजरिमों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि बोलो तुमको कुछ मालूम है कि आज मैं तुमसे क्या मामला करने वाला हूँ इस दश अंगेज और खौफनाक सवाल से हवास बाख्ता होकर काम उठे लेकिन, लेकिन जबीन रहमत के पैगंबराना तेवर, तेवर को, को देख कर सब जुबान होकर बोले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े करम वाले हैं सबकी ललचाई हुई नजरे जमाल नबूवत का मुँह तक रही थी और सबके कान शहनशाह का फैसला कुन जवाब सुनने के मुंतजिर थे एकदम फाह ने अपने करीब माना लहजे में इशाद फरमाया ला तस्रीब आलिक मोमा फू अंत मुत्तुल यानी आज तुम पर कोई इल्जाम नहीं जाओ तुम सब आजाद हो बिल्कुल गैर तो के तौर पर अचानक ये फरमाने रिसाल पर सुनकर सब तो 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 मुजरिमों की फटते निदाम से अशकबार हो गईं और उनकी जुबानों पर जारी होने वाले के नारों से हर में काबा की दरों दीवार पर हर तरफ अनवार की बारिश होने लगी और एकदम ऐसा महसूस होने लगा कि जहाँ तारीख था, बे था बेनूर था और सख्त काला था, था। कोई, कोई पर्दे से क्या क्या निकला गर गर में उजाला था, था। ये तो बात है के रसुल पाक वसल्लम ने कभी किसी मामले में अपनी रात के लिए इंतकाम न लिया लिहाजा फते मक्का तो के, के दिन उनकी हिम्मत बंदी कि अगर उस वक्त भी हम उनसे लुफ्फ कर्म की भीख तलब करेंगे, करेंगे तो ये रहीम, रहीम हैं करीम हैं है, है, मायूस नहीं करेंगे ये सीधा रास्ता हक का बताने आए हैं ये हक के बंदों को हक से मिलाने आए हैं ये किस शहनशाहे वाला की आमद आमद है बोल मर हबा बोलो मरहाबा बोलो ये भूले बिछड़ों को रस्ते पे लाने आए हैं ये भूले बटकों को हादी बनाने आए हैं चमक से अपनी जहाँ जगमगाने आए हैं महक से अपनी ये कूचे बसाने आए हैं ये किस शहनशाहे वाला की आमद आमद है बोलो मरहबा बोलो मरहबा जो गिर रहे थे उन्हें नाइबों ने थाम लिया जो गिर रहे थे उन्हें नाइबों ने थाम लिया जो गिर चुके हैं ये उनको उठाने आए हैं जो गिर चुके हैं ये उनको उठाने आए हैं जो गिर चुके हैं ये को उठाने आए हैं ये किस शहनशाहे वाला की आमद आमद है बोलो मरहबा बोलो मरहबा रऊफ ऐसे हैं और ये रहीम हैं इतने राउफ ऐसे हैं और ये रहीम हैं इतने के पर्दों को सीने लगाने आए हैं ये सीधा रास्ता हक का बताने आए हैं ये हक के बंदों को हक से मिलाने आए हैं ये किस शहनशाहे वाला की आमद आमद है बोलो मरहबा बोलो मरहबा बोलो मरहबा, बोलो मरहबा।